यार पापा, आज तो मैं सारे गुब्बारे फुला के रहूंगा। अरे यार, ये क्या हो गया? अबे साले हरामी कल्लू के बच्चे, तेरे से यह काम नहीं होगा। चल जाके तू उधर पोस्टर लगा। अबे साले हरामी कल्लू के बच्चे, नया नया टेबल लाया था, वो भी तोड़ दिया। तेरे से ये भी नहीं होगा। चल तू फूल को थोड़ा साफ कर दे। ला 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 ला। अबे साले तू ये क्या खा रहा है? कहाँ से लाया इसे? यार पापा, आपने ही तो बोला था पूरा साफ करने। देखो पूरा साफ कर दिया ना मैंने। अबे साले कल्लू के बच्चे, ये तूने क्या किया? आज तो तेरी खैर नहीं। दोस्तों, आप लोग भी लाइक सब्सक्राइब कर दो।